सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामयाः सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः। धीरे से अपने दोनों हाथ उठाएं, आपस में मिलाएं, घर्षण करें। आई हुई ऊर्जा को अपने चेहरे पर, अपने शरीर पर लगाएं। पहली दोनों उंगलियों से अपनी नेत्र को सहलाएं, नेत्र को खोलें। नमस्कार, मैं हूँ शालिनी सिंघल। आप देख रहे हैं बीएमसी हिंदी पर योग है जीवन कार्यक्रम। आज का हमारा विषय है खराटे, स्नोरिंग। जी हाँ, खराटे आपको पूरी रात इतना परेशान कर देते हैं कि आप अपने दिन के समय में कोई कार्य सही तरीके से नहीं कर पाते। खराटे क्या होते हैं? जब आप रात को नाक से श्वास लेते हैं तो आपके नाक और गले का जो रास्ता है वह संकरा हो जाता है, अर्थात छोटा हो जाता है, और उससे श्वास लेते हुए एक ध्वनि उत्पन्न होती है, एक कंपन होता है जो कि खराटे कहलाती है। खराटे कई कारणों से हो सकते हैं, इन कारणों पे हम आगे चर्चा करते रहेंगे, किंतु इनसे कैसे बचा जा सकता है और क्या वह योग के उपाय हैं जिससे ये आपको परेशान ना करें। तो चलिए करते हैं कुछ सूक्ष्म अभ्यास। सबसे पहले ग्रीवा चालन के, क्योंकि खराटे आपको इस कारण से भी होते हैं जब आपके गर्दन पर अधिक चर्बी जमा हो जाती है। तो ग्रीवा चालन के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, किसी भी आसन का चयन कीजिए, कमर को सीधा करके बैठिए, गर्दन को सीधा रखिए, दोनों हाथ घुटनों पर रखिए। अब धीरे धीरे गहरा श्वास भरते हुए अपनी गर्दन को ऊपर ले जाएं, श्वास छोड़ते हुए नीचे लाएं। श्वास भरते हुए ऊपर, श्वास छोड़ते हुए नीचे। जिन्हें सर्वाइकल की समस्या हो वो गर्दन को सामने लाकर रोके, पूरा नीचे चिन लॉक ना लगाए, ठोड़ी को अपने वक्षस्थल से स्पर्श ना कराएं। फिर से एक बार और श्वास भरते हुए ऊपर, श्वास छोड़ते हुए नीचे। शुरुआती दौर में ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आप अपनी गर्दन इतनी ही पीछे ले जाएं जितनी मैं ले जा रही हूँ, जितनी आपसे आराम से जाए उतनी ले जाए। श्वास छोड़ते हुए नीचे आएंगे मध्य में। एक बार गहरा श्वास भरिए और छोड़िए। अब चलते हैं दूसरी क्रिया पर। बहुत ही सरल किंतु बड़ी ही उपयोगी है। गहरा श्वास भरिए और छोड़ते हुए दाईं तरफ गर्दन को पूरा पीछे घुमाइए। अब श्वास भरते हुए मध्य में, श्वास छोड़ते हुए बाईं ओर, श्वास भरते हुए मध्य में, छोड़ते हुए दाईं ओर, भरते हुए मध्य में, छोड़ते हुए दाईं ओर, मध्य में। एक बार और, दाईं ओर, मध्य में, विपरीत ओर। आएंगे मध्य में, रिलैक्स, गहरा सांस भरें और छोड़ें। अब आपको अपनी गर्दन को क्या करना है, दाएं कान को दाएं कंधे से स्पर्श कराने का, टच करने का प्रयास करना है। सामान्यतः नहीं
टच होता है, छूता नहीं है, लेकिन आपको कोशिश करनी है और अपने कंधों को इस तरह से ऊपर नहीं उठाना है, कंधे नीचे रहेंगे, कंधों को बिल्कुल ढीला छोड़ें और गर्दन को झुकाएं दाईं ओर। अब श्वास भरते हुए मध्य में आए और श्वास छोड़ते हुए जाएं बाईं ओर। गर्दन को बिल्कुल ढीला छोड़ दें, एक्स्ट्रा प्रेशर ना लगाएं, जितनी अपने आप जा रही है उतनी जाने दें और इस क्रिया को बहुत ही धीरे धीरे करें, जिस प्रकार मैं कर रही हूँ। झटके से इस क्रिया को नहीं करना है, अन्यथा नुकसान होने की संभावना रहती है। श्वास भरते हुए मध्य में, छोड़ते हुए फिर से बाईं ओर, एक बार मध्य में, दाईं ओर, मध्य में, बाईं ओर। आएंगे मध्य में, गहरा सांस भरें और छोड़ें। यदि आप यह क्रिया आंख बंद करके कर सकते हैं तो आंख बंद करके कीजिए। आंख बंद करके हम अपने अंदर ही ध्यान लगा सकते हैं, अर्थात हमारा जो ध्यान है वह बाहरी दुनिया पर ना होकर अपनी आंतरिक दुनिया में चला जाता है। और यदि आपको आंख बंद करके किसी तरह की परेशानी हो रही है तो आप आंख खोलकर इस क्रिया को कीजिए। अब फिर से क्या करना है, अब हमें अपने दोनों हाथों को इस तरह से लॉक कीजिए, यहाँ पर रखिए और अब गर्दन को ऊपर लीजिए। अब आपको आपके थायराइड ग्लैंड वाले हिस्से पर खिंचाव महसूस होगा, उसे देखिए बंद आंखों में। रुकिए यहाँ पर, धीरे धीरे वापस फिर से श्वास भरते हुए ऊपर जाएं। बहुत ज़्यादा खिंचाव देने की कोशिश ना करें, एक जेंटल प्रेशर आएगा बस उसे ही दें। आएंगे वापस, दोनों हाथ नीचे, गहरा सांस भरें और छोड़ें। अब अपनी गर्दन को आगे पीछे करना है, इस तरह से जैसे कबूतर करता है आगे पीछे, इस तरह से कीजिए। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। रिलैक्स। अब अपने दोनों हाथों को लाइए यहाँ पर और कोशिश करना है कि आप अपने कानों को अपने हाथों से टच करा सकें। आसानी से स्पर्श नहीं करेंगे, लेकिन फिर भी जितना हो उतना प्रयास करेंगे। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। आएंगे वापस, गहरा सांस भरे और छोड़े। अब अपनी गर्दन को चारों दिशाओं में घुमाएंगे। किस तरह से, पहले पीछे ले जाएं सबसे, अब दाईं ओर लाएं, नीचे की ओर, फिर बाईं ओर, फिर ऊपर की ओर, इस क्रम से घुमाएं। दो, तीन, चार, और ये अंतिम 5। मध्य में आए, गहरा सांस लें और छोड़ें। अब फिर से अपनी गर्दन को पीछे ले जाएं विपरीत दिशा में घुमाने के लिए। अब की बार बाईं ओर लाएं गर्दन को, पहले फिर नीचे की ओर, फिर दाईं ओर, फिर पीछे की ओर। जिन्हें आंख बंद करके चक्कर आते हैं वे आंख खोलकर इस क्रिया को करेंगे।
3, 4 और ये अंतिम 5। गहरा सांस भरें और छोड़ें। तो ये थी गर्दन की कुछ क्रियाएं जिससे आपको खर्राटों से छुटकारा मिल सकता है और जिन्हें करने में आपका ज़्यादा समय नहीं लगेगा। तो अब चलते हैं कंधों की कुछ सूक्ष्म क्रियाओं पर, क्योंकि गर्दन से हमारे कंधे जुड़े होते हैं और कंधों की सूक्ष्म क्रियाएं भी हमें खर्राटों से निजात दिला सकती हैं। तो सबसे पहले आप अपने दोनों हाथ घुटनों पे रख लीजिए इस तरह से और अपने कंधों को इस तरह से गोल घुमाइए। इसकी गति का ध्यान रखिए, धीरे धीरे करना है। और अभी हम आगे से पीछे ले जा रहे हैं अपने कंधे। 1, 2, 3, 4, 5। अब विपरीत दिशा से घुमाइए इसको, ऐसे पीछे से आगे लाइए। 1, 2, 3, 4, 5। गहरा सांस भरें और छोड़ें। अब श्वास भरें, श्वास को खाली करें और कंधों को बार बार ऊपर नीचे करें। नीचे अपने आप आएंगे, ऊपर की तरफ खींचेंगे। तो भरिए श्वास और अब करिए। जब आपको लगे कि अब श्वास भरने की छोड़ने की आवश्यकता है तो क्रिया को रोकें और श्वास को बाहर करें। एक बार और अभ्यास करेंगे। जिनको कंधे की गंभीर समस्या है या किसी प्रकार की सर्जरी हो चुकी है वे इस क्रिया को नहीं करेंगे। चलिए श्वास भरते हैं। अब ब्रीथ को होल्ड करते हैं एंड स्टार्ट। Breathe out and relax. कंधों को बिल्कुल ढीला छोड़ें। चलिए अब चलते हैं अगली क्रिया पर। कंधों के लिए अगली क्रिया के लिए इस तरह से हाथ सामने फैलाएं, हथेली को ऊपर लाएं, 5 उंगलियां मिलाएं और अपने कंधों पर रख लें। अब कोहनियों को मिलाएं, श्वास भरते हुए ऊपर, श्वास छोड़ते हुए नीचे। इस क्रिया को एक बार और कर लेंगे और अब विपरीत ओर से इस क्रिया को करेंगे, नीचे से ऊपर की ओर। 1, 2 और ये 3। तो श्वास भरते हुए ऊपर, श्वास छोड़ते हुए नीचे। बड़े से बड़ा गोला बनाएंगे। अब विपरीत दिशा से घुमाएं। बार बार गर्दन को नीचे की तरफ नहीं ले जाएंगे, गर्दन को सीधा रखेंगे। 2, 3, 4 और ये 5। लाएं हाथ को नीचे, रिलैक्स करें, गहरा सांस भरें और छोड़ें। तो ये थे कुछ सूक्ष्म अभ्यास जो कि आपको खर्राटों से निजात दिला सकते हैं और जिनको करने के लिए आपको अधिक श्रम नहीं करना पड़ेगा। तो चर्चा करते हैं खर्राटे के लक्षणों पर। सोते समय जो कंपन उत्पन्न होता है, उससे जो ध्वनि होती है
उसे खराटे कहते हैं। और उस खराटे की आवाज़ कई बार इतनी तेज़ होती है कि आपके साथ जो व्यक्ति सो रहा होता है उसकी नींद खराब हो जाती है। दूसरी समस्या कि जब आप खराटे लेते हैं तो खराटे लेते लेते कई बार आपको स्वयं को श्वास नहीं आता और आपकी नींद बार बार खुलती रहती है, अर्थात आपको साउंड स्लीप नहीं आती, गहरी निंद्रा में आप नहीं जा पाते। इसके अलावा कई बार आपको सुबह उठने पर सिर में भारीपन होता है, सर दर्द रहता है और पूरे दिन आपको आलस्य आता रहता है, या फिर आप पूरे दिन का कार्य अपने पूरे दिन के कार्य में नींद का अनुभव करते रहते हैं। तो चलिए करते हैं कुछ खड़े होने वाले आसन जो आपको इस बीमारी से निजात दिलाएंगे। तो सबसे पहले हम करेंगे ताड़ासन। ताड़ासन के लिए आपको दोनों पैर मिलाने हैं, दोनों हाथ शरीर के साथ, श्वास भरते हुए दोनों हाथों को ले जाइए ऊपर, फिंगर्स को इंटरलॉक कीजिए और ऊपर छत की ओर पलट दीजिए। अब गहरा श्वास भरिए और अपने शरीर को धीरे धीरे ऊपर की ओर उठाएं, पंजों पर आ जाएं, एड़ियों का स्पर्श आसन से हटा दें। अब सामने दृष्टि को जमाएं, किसी एक बिंदु पर दृष्टि को जमाएं, अपने शरीर को पूरा ऊपर खींचते रहें और कम से कम 10 सेकंड रुके इस अवस्था में। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। धीरे धीरे अपनी एड़ियों को नीचे लाएं, दोनों हाथों को दाएं बाएं से वापस, शरीर को ढीला छोड़ें, गहरा श्वास भरें और छोड़ें। ताड़ासन एक स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज है जिसके अंदर आपके शरीर की 206 हड्डियां प्रभावित होती हैं। तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि प्रॉपर आसन बिछाकर ही आपको ताड़ासन का अभ्यास करना है। स्ट्रेचिंग का अभ्यास, ताड़ासन का अभ्यास आप ज़मीन पर भी कर सकते हैं। कभी भी यदि आप अपनी लंबाई को बढ़ाना चाहते हैं तो सोकर उठते ही आप ज़मीन पर खड़े हों और कम से कम 10 बार इस तरह से स्ट्रेच करें अपनी बॉडी को ऊपर की तरफ और वापस आए, तो ये आपके लिए और भी ज़्यादा लाभकारी होगा। तो चलते हैं अगले आसन पर। अगला आसन है हमारा कटी चक्रासन का अभ्यास। कटी चक्रासन के लिए आपको दोनों पैरों में गर्दन जितनी दूरी चाहिए और दोनों हाथ कंधों के समान ऊंचाई पर सामने की ओर आ जाएंगे, हथेली एक दूसरे के सामने रहेंगी। श्वास भरिए और श्वास छोड़ते हुए जाइए कमर वाले भाग से दाईं ओर। राइट साइड टर्न कर लीजिए अपनी बॉडी को। राइट हैंड बिल्कुल सीधा रहेगा और लेफ्ट हैंड आपका कोहनी से मुड़ेगा और दाएं कंधे पर जाएगा। अब श्वास भरते हुए आइए मध्य में, सेंटर में, और श्वास छोड़ते हुए जाइए लेफ्ट साइड बाएं तरफ। अब की बार बायां हाथ बिल्कुल सीधा रहेगा, दायां हाथ कोहनी से मुड़ेगा और आपके बाएं कंधे पर रहेगा। हाथ कोहनी से भी एकदम सीधा है, 5 उंगलियां आपकी मिली हुई है और आप अपने बाएं हाथ के अंगूठे को पीछे की तरफ देख रहे हैं। श्वास भरते हुए फिर से मध्य में आएंगे, श्वास छोड़ते हुए जाएंगे दाईं ओर। खींच के रखिए हाथ को कंधे के समान ऊंचाई पर, ना नीचे ना ऊपर। श्वास भरते हुए मध्य में, बाईं ओर आएंगे, मध्य में, दोनों हाथ नीचे। गहरा श्वास भरे और छोड़े। चलिए लेते हैं एक और अभ्यास, सूर्य नमस्कार। सूर्य नमस्कार आपके शरीर की समस्त विकृतियों को दूर करता है। सूर्य नमस्कार के लिए सबसे पहले आपको आसन का चयन करना है। आसन के चयन के लिए आपको अपने आसन को 3 भागों में बांटना है और पहले तिहाई में आपको आगे की तरफ आना है। अब आपको अपनी एड़ी मिलानी है और पंजे खोल लेने हैं। दोनों हाथ आपके शरीर के साथ होंगे। श्वास भरते हुए दोनों हाथों को ऊपर ले जाएं, दोनों हाथों को मिलाएं, प्रणाम मुद्रा बनाएं और अब लाएं अपने चेस्ट के सेंटर में। अब नेत्रों को बंद करें, अपने फोरहेड पर देखें, आज्ञा चक्र पर जहां आप बिंदी तिलक लगाते हैं। उगते हुए सूर्य का ध्यान करें।
और मंत्र का उच्चारण करें। ओम मित्राय नमः। फिर से एक बार गहरा श्वास भरें, उच्चारण करें। ओम मित्राय नमः। अब यहीं से दोनों हाथों को ले जाएं ऊपर, बाजुओं को कान से सटा दें, इनर आर्म्स आपकी ईयर से टच रहेंगी और गर्दन कमर कंधे को ले जाएं पीछे की तरफ। हस्तोत्तान आसन, सूर्य नमस्कार की दूसरी स्थिति। कम से कम 5 सेकंड रुके। अब धीरे धीरे श्वास छोड़ते हुए अपनी लोअर बैक से आगे की ओर आए और अपने दोनों हाथ अपने पंजों के दाएं बाएं लगाएं। पादहस्तासन, यहां पर भी कम से कम 5 सेकंड रुके। पेट को अंदर की तरफ खींचे। अब अपनी दाई टांग को ले जाएं अधिक से अधिक पीछे की ओर। अश्व संचालन, हॉर्स राइडिंग पोज। एड़ी को पीछे की तरफ खींचे, घुटने को आसन से उठाकर रखें, गर्दन को पीछे की तरफ और कमर को नीचे की तरफ झुकाएं। रुके कुछ क्षण, आने दे प्रभाव। अब आगे वाली टांग को भी ले जाएं पीछे वाली टांग के साथ। आ जाएं पर्वतासन में। पर्वतासन, पृष्ठभाग को अधिक से अधिक ऊपर की ओर खींचे, कंधे को अंदर की ओर दबाएं, अपने कपाल वाले भाग को आसन पे लगाने का प्रयास करें। एड़ी और पंजे दोनों आसन पर हो, घुटने एकदम सीधे। रुके कुछ क्षण इसी आसन में। पर्वतासन, जिसे हम माउंटेन पोज भी कहते हैं। अब धीरे धीरे प्लैंक पोज में आते हुए अष्टांग नमस्कार में आए। पहले घुटनों को आसन पर रखें, मध्य भाग उठाकर रखें और चेस्ट वाले भाग को नीचे लाएं। ठोड़ी या माथा अपनी सुविधा अनुसार नीचे लगाएं। कोहनियाँ इसी प्रकार खड़ी रहेंगी, पंजे खड़े। अष्टांग नमस्कार, 8 लिम्ब पोज। रुकिए, रक्त का प्रवाह आपके हृदय की ओर। अब धीरे धीरे शरीर को आगे की ओर धकेलते हुए आ जाए कोबरा पोज में। भुजंग आसन। भुजंग आसन में गर्दन को पीछे, कंधे पीछे और नाभि को नीचे लगाएं। रुके। अब अपने पंजों को खड़ा करें, दबाव बनाएं और श्वास भरते हुए जाएं ऊपर। पर्वतासन में आ जाएं। रुके, दीजिए दबाव अपने कंधों पे अंदर की ओर। आने दीजिए प्रभाव, रक्त का प्रभाव पूरा आपके मस्तिष्क की ओर। पिंडियों में खचाव। अब दाई टांग को दोनों हाथों के बीच में लाएं आगे की ओर। अश्व संचालन आसन। एड़ी को पीछे खींचें, कमर को नीचे दबाएं, गर्दन को ऊपर उठाएं। अब पीछे वाली टांग को भी लाएं आगे वाली टांग के साथ। पादहस्तासन। माथे को घुटने की ओर ले जाएं, पेट को अंदर की तरफ खींचें। रुके। अब धीरे धीरे श्वास भरते हुए अपनी निचली कमर से उठें, भुजाओं को कान से सटाएं और हस्तोत्तान आसन का अभ्यास करें। जाएं हस्तोत्तान आसन में। रुके। धीरे धीरे आएंगे वापस। दोनों हाथों को मिलाएं।
मंत्र का उच्चारण करें। ओम भास्कराय नमः। एक बार फिर से गहरा श्वास भरें। ओम भास्कराय नमः। अब दोनों हाथों को ले जाए ऊपर और दाएं बाएं से लाएं वापस नीचे। गहरा श्वास भरें और छोड़ें। तो ये थे कुछ खड़े होने वाले अभ्यास। तो अब बात करते हैं खराटे के कारणों में। खराटे क्यों आते हैं? खराटों का जो मुख्य कारण है वह है श्वास नलिका का तंग हो जाना। नाक से जब हम श्वास लेते हैं और या फिर मुंह से श्वास लेते हैं तब हमारी जो श्वास नली छोटी हो जाती है, इस कारण वहाँ पर ध्वनि उत्पन्न होती है। या फिर आपकी श्वास नली में कफ जमा हो गया है, उसके कारण भी ध्वनि उत्पन्न होती है, अर्थात खराटे आते हैं। इसके अलावा यदि आप वृद्धावस्था में हैं तो भी आपको खराटे आ सकते हैं। या फिर किसी प्रकार का संक्रमण हो गया है, आपके जो नासिका में किसी प्रकार का कोई संक्रमण हो गया है तो भी आपको खराटे की समस्या हो सकती है। इसके अलावा आपकी नाक की हड्डी अगर बढ़ गई है तो भी वहाँ पर जाने वाली जो श्वास है वह ध्वनि उत्पन्न कर सकती है। या फिर आपकी नाक के अंदर किसी प्रकार की सूजन हो गई है। तो ये कुछ कारण हैं जिनके कारण खराटे की समस्या होती है। तो चलते हैं कुछ आसनों पर, अर्थात आसनों के उपयोग से कैसे खराटों में लाभ पाया जा सकता है देखते हैं। तो सबसे पहले हम आ जाएंगे वज्रासन में। वज्रासन के लिए दोनों टांगों को सीधा कीजिए, दोनों हाथ दाईं ओर जमाएं और आ जाएं वज्रासन में। वज्रासन में आकर हम करेंगे उष्ट्रासन। उष्ट्रासन के लिए आपको क्या करना है, दोनों घुटनों पर खड़ा होना है, दोनों घुटनों में थोड़ा सा फासला बनाना है। इस दिशा से दिखाते हैं। अब दोनों पैरों में भी उसी तरह का फासला बनाना है। अब दोनों हाथों को रखना है कमर पर इस तरीके से, उंगलियां आगे और अंगूठा पीछे। अब अपने दाएं हाथ को ले जाइए अपने दाईं एड़ी पर इस प्रकार, और अपने बाएं हाथ को ले जाइए बाईं एड़ी पर इस प्रकार। यदि आप दोनों हाथ एक ही बारी में नहीं ले जा सकते तो कोई बात नहीं। किस प्रकार करना है, दाएं हाथ को ले जाइए अपने तलवे पर और बाएं हाथ को रखिए अपनी कमर पर। एक एक करके करेंगे। अब रुकिए यहाँ पर पीछे की तरफ, 1 2 3 4 5। अब कमर को सीधा कीजिए और हाथ को बदल लीजिए। अब की बार बाएं हाथ से श्वास भरते हुए ऊपर, श्वास छोड़ते हुए नीचे, कमर को झुकाएं पीछे। अब रुके, 1 2 3 4 5। आएंगे वापस। अब की बार दोनों हाथों से। जब तक आपसे दोनों हाथों से ना हो तब तक आप एक एक हाथ से प्रैक्टिस कीजिए, और जब एक एक हाथ से कुछ दिन प्रैक्टिस कर लेंगे तब आप दोनों हाथों से एक साथ कर पाएंगे। तो पहले दाएं हाथ को ले जाए, फिर बाएं हाथ को, और रुके। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। धीरे धीरे आएंगे वापस। वज्रासन में बैठकर कीजिए विश्राम। गहरा श्वास भरे और छोड़े। जब भी आप कोई आसन करेंगे और उसमें एक निश्चित अवधि के लिए रुकेंगे तो उसके बाद आप उससे आधी अवधि के लिए, अर्थात जैसे 10 सेकंड हम रुके आसन में, तो 5 सेकंड के लिए आपको विश्राम अवश्य करना है।
गहरा श्वास भरें और छोड़ें। अब लेंगे शशक आसन का अभ्यास। शशक आसन के लिए आसन के पिछले भाग में आ जाए थोड़ा। अब दोनों टांगों को खोल लें, दोनों हाथ जमाएं अपने दोनों घुटनों के मध्य में। श्वास छोड़ते हुए जाएं आगे की ओर। माथे को रख दें आसन पर, दोनों हाथ सीधे। अब शरीर को ढीला छोड़ दें और रुक जाएं। ध्यान रहे जब आप आगे की ओर जा रहे हैं तो आपका जो हिप वाला पोर्शन है वो आगे की तरफ ना उठे, वो हील से टच रहे। अब रुकेंगे यहाँ पर। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। अब धीरे धीरे आएंगे वापस। फिर से वज्रासन में आए और विश्राम करें। गहरा श्वास भरें और छोड़ें। चलते हैं अगले आसन में। अगला आसन है सिंहासन, जो कि बड़ा ही कारगर है खराटे की समस्या के लिए। तो क्या करना है, सिंहासन के लिए भी आपको सिंहासन 2 तरीके से कर सकते हैं, पद्मासन में और वज्रासन में, और चाहे तो उसको भुजंगासन में भी कर सकते हैं। तो हम वज्रासन में बैठे हैं तो वज्रासन में करके दिखाते हैं। दोनों घुटनों को खोल लीजिए और अपनी दोनों हाथों को इस तरह से रख लीजिए कि उंगलियां आ जाएं आपकी अपनी तरफ और कलाइयाँ चली जाएं बाहर की तरफ। तो दोनों घुटनों के बीच में इस तरह से रखना है और अब गर्दन को ऊपर की तरफ, पूरा ऊपर की तरफ खींचेंगे। कमर का आर्च बनाएंगे, कमर को भी अंदर की तरफ खींचेंगे। इस तरह से नहीं रखेंगे, अंदर की तरफ। अब जिह्वा को निकालेंगे अधिक से अधिक बाहर और गले से मधुर स्पंदन करेंगे और दृष्टि को रखेंगे नासिका पर। एक बार नासिका पर रखेंगे और एक बार अपने भूमध्य पर, अर्थात दोनों भ्रुकुटी के मध्य के स्थान पर। तो श्वास भरें, सिंह की तरह गर्जना करना है आपको। आएंगे धीरे धीरे वापस। एक मधुर स्पंदन करना है, अपने आप को कष्ट नहीं देना है। अब अपने गले को सहला लीजिए। जो लार उत्पन्न हुई है आपके कंठ में उसे अंदर प्रविष्ट कराएं। गहरा श्वास भरें और छोड़ें। तो चलते हैं अगले आसन पर। अगला आसन है हमारा हलासन। हलासन के लिए आपको क्या करना है, पीठ के बल लेटना है। इस प्रकार पीठ के बल लेट जाइए। अब अपनी दोनों टांगों को उठाइए ऊपर। जो हलासन पूरा ना कर पाए वे अर्ध हलासन में रुके। ये है अर्ध हलासन, जब हम अपनी दोनों टांगों को ऊपर उठाकर रखते हैं। अब हलासन में जाने के लिए अपनी दोनों टांगों को अपने सर के पीछे लेकर जाना है। किस प्रकार, देखिए। दोनों हाथ सीधे। अब रुके। धीरे धीरे आएंगे वापस। टांगों को लाए नीचे। गहरा श्वास भरें और छोड़ें।
फिर से गहरा सांस भरें और छोड़ें। चलते हैं अगले अभ्यास पे। अगला अभ्यास है सर्वांगासन। सर्वांगासन के लिए दोनों टांगों को उठाएं ऊपर की ओर। अब लेके जाएं सर के पीछे। दोनों हाथ कमर पर रखें और शरीर को ऊपर की तरफ सीधा कर दें। अब रुके यहाँ पर। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। धीरे धीरे आएंगे वापस। गहरा श्वास छोड़ते हुए गहरा श्वास भरें और छोड़ें। अगला अभ्यास करेंगे मत्स्य आसन का। मत्स्य आसन के लिए लगाएं पद्मासन। लेटे लेटे पद्मासन लगाएं। अब दोनों हाथों को इस प्रकार रखें अपने सर के पास कि कलाइयाँ बाहर की ओर हो और हथेली अंदर की ओर, अर्थात उंगलियां अंदर की ओर, जैसे चक्रासन में स्थिति बनाते हैं। अब गर्दन को उठाएं और लगाएं। गर्दन को इस तरह से कपाल वाले भाग से। अब पैरों के अंगूठे पकड़ लें। अब रुके यहाँ पर। थोड़ी देर रुकने के बाद पैर के अंगूठे छोड़ें, गर्दन को सपोर्ट दें, सीधी करें और पद्मासन को खोल दें। गहरा श्वास भरें और छोड़ें। यदि इस तरीके से आपसे मत्स्य आसन ना हो तो किस प्रकार करना है, सरल तरीका देखिए। अपने दोनों हाथों को अपने शरीर के साथ रखिए, कोहनियों पर दबाव दीजिए और गर्दन को इस तरह से ऊपर उठा दीजिए। आपके चेस्ट वाले पार्ट को ऊपर इस तरह से रखिए आप। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। धीरे धीरे गर्दन को सीधा करें, गहरा श्वास भरें और छोड़ें। अब लेंगे शवासन का अभ्यास। शवासन बहुत ही महत्वपूर्ण आसन है जिसमें जागरूक होकर आप अपने शरीर को विश्राम देते हैं। इसमें आपको अपने पैरों में थोड़ी सी दूरी बनानी है। दोनों हाथ शरीर से 4-5 सेंटीमीटर दूर, हथेलियों का रुख ऊपर की ओर। नेत्रों को कोमलता से बंद कर लें। अब गहरा श्वास भरें और छोड़ें। अब बंद आँखों में अपने मन की आँखों से शरीर को निहारना प्रारंभ करें। पैर की छोटी उंगली से अपने शरीर को देखें और धीरे धीरे ऊपर की ओर बढ़ते हुए सर की चोटी तक शरीर को निहारें। कोई भी शरीर का कोई भी भाग आपसे ना छूटे। जिस प्रकार शरीर के किसी भाग का एक्सरे करते हैं उसी प्रकार आपको अपनी दृष्टि से पूरे शरीर को निहारना है।
पूरी तरह निहार लेने के बाद 3 से 4 बार लंबी गहरी श्वास भरें और छोड़ें। हाथ पैरों में चेतना लाएं। दाई करवट से उठकर बैठ जाएं।